हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। और आप सब कैसे हो? डिम्पी नक्श व्लॉग में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। और आज मैं बना रही हूँ नाश्ते में पास्ता। तो बच्चे अभी ट्यूशन गए हैं और बोल रहे थे मम्मी जब आएंगे तो पास्ता बना के रखना, तो वही मैं बना रही हूँ। और आप भी देख लीजिए मैं कैसे बनाती हूँ। तो घी गर्म हो गया था, मैंने जीरा डाल दिया, इसमें जीरा भून गया था। उसके बाद मैं डाल रही हूँ हरी मिर्च और प्याज जो मैंने बारीक बारीक काट के रखे थे, और ये भी मेरे भुन गया। अब मैं लास्ट में डाल दूँ टमाटर और मसाले डालूँगी, नमक मिर्च हल्दी पास्ता मसाला यही सब डाल रही हूँ। नमक अब थोड़ी सी मतलब अपने अकॉर्डिंग, जितने मेरे बच्चे खाते हैं आप कम ज़्यादा कर सकते हैं जैसे आप खाते हो। और हल्दी डाली और पास्ता मसाला लास्ट में। और बस इन सबको डालने के बाद मैं हिला दूँगी ना अच्छे से, और मेरे टमाटर भी गल जाएंगे, थोड़े कच्चापन निकल जाएगा। उसमें मैं डाल दूँगी अब पास्ता, जो मैंने 2 सीटी दिला दी थी ये नमक और थोड़ा सा ऑयल डाल के। 2 सीटी में अच्छे गल जाते हैं, मैं कुकर में ही हमेशा उबालती हूँ। ये देखिए बन के तैयार है। अब मैं थोड़ा सा इसको ढक दूँगी और यहाँ पे मेरे रेडी हो गए हैं। गैस कर दिया मैंने बंद। और आप कमेंट करके बताना कि आपको कैसे लग रहे हैं और कौन कौन इस तरीके से बनाता है, वो भी मेरे साथ ज़रूर शेयर करना कमेंट सेक्शन में, और अपना तरीका भी मेरे साथ शेयर करना। तो यहाँ मैं पहले इनकी प्लेट लगा रही हूँ, ये देखिए। और आप भी खा लीजिए गरम गरम, अच्छा लग रहा है ना। और यहाँ पे बाहर हमारे ना कनेक्शन लग रहे थे पानी के। पहले तो खुदाई वगैरह होके पाइप डाले थे ना, अब अंदर अंदर पूरी गली में कनेक्शन कर रहे हैं। तो वो भी मैं बाहर देख रही थी, काम भी साथ साथ करते जा रही थी। ये मैं वो मिस्त्री लगे हुए थे ना, उनके लिए चाय बना रही हूँ यहाँ पे। और दूध यहाँ पे मैं लेके आई थी, मैंने कहा दूध पतीले में निकाल देती हूँ, जब चाय बन जाएगी दूसरी साइड। एक साइड मैंने दाल रखी हुई थी उबलने के लिए, और इसको मैंने पतीले में डाल के ढक दिया कि जब चाय बन जाएगी तो दूध को उबाल दूँगी। यहाँ देखिए मेरी चाय तैयार है, और अब मैं चाय को डाल के बाहर दे के आ जाऊँगी। और यहाँ पे मेरी दाल को मैंने तड़का भी लगा दिया था, मेरी दाल भी तैयार है। और साथ में ही मैंने उबलने के लिए दूध भी रख दिया था, दूध को भी बॉयल आ गया है। देखिए दाल को अब मैं ढक दूँगी, गैस मैंने बंद कर दिया था। और ये देखिए दूध भी मेरा उबल रहा है। मैं गैस भी बंद कर दूँगी और दूध को ढक दूँगी, थोड़ा सा खुला छोड़ूँगी ताकि ठंडा हो जाए। और यहाँ पे देखिए मेरी बेटी क्या कर रही है, ये ना एक फूल ले रखा है इसने रेडीमेड, वो ही बना रही है क्ले से। देखिए चकला छोटा सा है ना, ये क्ले के साथ ही ये सेट में निकला था। ऐसे ये पतले पतले ये रोटी टाइप लंबी लंबी बना लेगी सारी क्ले से। ये देखिए ऐसे करके बना रही है ये, और बाद में इसको ऐसे शेप दे देगी फ्लावर वाली। देखते जाइए आप। ये देखिए ये दिखा रही है ना, मैं कह रही हूँ इससे दिखा पास से। ये देखिए अच्छा लग रहा है ना। और ऐसे ये इसके अंदर येलो वाला डालेगी बना के। पहले इसने बेल ली थी, अब ये फ्लावर शेप दे रही है। ये देखिए बना दिया ना फ्लावर। और अभी है ना क्ले को छोटी सी गोली करके येलो वाले को और बीच में डाल रही है। ये देखिए बन गया ना पूरा फ्लावर शेप में, पूरा फ्लावर ही लग रहा है। ये दिखा रही थी ना, बार बार गिरे जा रहा था इसके हाथ से। और फ्रेंड्स अभी टाइम हो रहा है शाम के 7:30-8 का टाइम है, और मैं यहाँ पे जोत जला रही हूँ। दिया मैंने जला दिया था, अब मैं जला रही हूँ धूप, और मैं यहाँ पे पूजा कर लूँगी। और आप भी कर लीजिए मेरे साथ। और यहाँ पे मेरी पूजा हो गई है, मैं आरती ले रही हूँ और बच्चों को भी आरती दे दूँगी। और दिए के ऊपर ना जाली रख दूँगी, क्योंकि किचन में पंखा लगा है, वो चलेगा बुझ ना जाए इसलिए। और मैं अब आ गई यहाँ पे रोटी बनाने, बच्चों को भूख लग रही थी
तो बेटी कह रही मम्मी दाल चावल खानी है। मैंने कहा नहीं, दोपहर में दाल चावल खाए थे, इस टाइम रोटी खा लो। खाई थी उसने मगर नखरे किए थे। दाल के साथ ना बच्चे रोटी कम ही खाते हैं। बच्चे क्या, मैं भी, मुझे भी पसंद नहीं है, ये तो खा लेते हैं। तो यहाँ पे मेरी जितनी रोटी चाहिए थी वो बना ली थी। ये लास्ट की रोटी थी और साथ साथ मैं सामान भी समेटते जाऊँगी। जो आटा बच गया था उसको मैंने कटोरी में डाल के फ्रिज में रख दिया है और धूड़े को भी फ्रिज में रख दिया है। और यहाँ पे मैं अब बना दूँगी लास्ट की रोटी। बन गई है मेरी। और ये आटे को सारे को इकट्ठे करके पन्नी में डाल दूँगी और हाथ को धो लूँगी। और मैं यहाँ बच्चों का खाना डाल रही हूँ। तो दाल को मैं गरम कर रही थी। दाल जब तक मेरे दाल में उबाल आ रहा था, मैं साथ में सलाद काट लूँगी। तो खीरे को मैं ऊपर नीचे से दोनों जगह से घिस लूँगी ताकि उसका कड़वापन ना निकल जाए। और इतने में मुझे ध्यान आता है रोटी को तो मैंने डिब्बे में रखा ही नहीं है। तो खीरा छोड़ के मैं रोटी को डब्बे में डाल के रख दूँगी पहले, उसके बाद मैं काटूँगी सलाद। तो यहाँ मेरी दाल को भी हिलाई जा रही हूँ साथ साथ और खीरे को भी काटे जा रही हूँ। तो यहाँ देखिए मेरा खीरा कट गया है। मैं दाल को भी साथ साथ हिला रही हूँ ना। और प्याज को भी मैं काट लूँगी और काटने के बाद अच्छे से धो के इसे पतले पतले पीस कर दूँगी। इसके दाल मेरी उबल गई थी, मैंने ढक दिया है। अब छिलकों को फेंक के मैं इनको भी धो दूँगी और अब मैं पतला पतला काट लूँगी इन्हें। और यहाँ पे मेरे सलाद कट गई और लास्ट में मैं निचोड़ रही हूँ नींबू। और ये देख लीजिए आप भी। और यहाँ पे मैं बच्चों को खाना डाल के दे रही हूँ। एक जगह दाल डाल रही हूँ और दूसरी जगह सैलेड डालूँगी और रोटी रख दूँगी एक एक फुल्का। और लेनी होगी तो बाद में ले लेंगे, नहीं तो बेटे की तो लग रहा है वो भी बच के आ जाएगी क्योंकि अभी इसने खाए थे दाल चावल थोड़ी देर पहले। तो अब मैं बच्चों को अंदर दे के आ जाऊँगी खाना। ये सब ढक के रख दूँगी। दाल ढक दी, डिब्बे को बंद करके रख दिया। और यहाँ पे बच्चों को खाना दे के आ गई मैं, पानी भी दे के आ जाऊँगी। और ये जो सैलेड पड़ी है इसको ढक के रख दूँगी और घी भी उसकी जगह में। और फिर मैंने चकला बेलन जो थे वो धो के रख दिए थे। और यहाँ पे बच्चों ने खाना खा लिया है, उनकी प्लेट में साफ़ करके मैंने रख दी टोकरे में। और चूल्हा जब तक ठंडा हो गया था, गरम नहीं था, मैंने कहा लगे हाथ इसको भी साफ़ कर देती हूँ क्योंकि अब गैस का काम तो कोई है ही नहीं मेरा, रह ही नहीं गया। रोटी मैंने बना के रख दी थी, इनकी भी अपनी भी। तो ज़्यादा है तो चाय बनेगी और सारा काम ख़त्म। तो मैं पूरी स्लिप साफ़ कर दूँगी। ये देखिए हमारा चूल्हा साफ़ हो गया। मैं इनके स्टैंड लगा के और कुकर को और दाल को चूल्हे के ऊपर रख दूँगी। और ये सैलेड को भी मैंने यहीं रख दिया कढ़ाई के ऊपर कि वहाँ से जगह खाली हो जाए। दूध का पतीला ठंडा हो गया था, दूध तो फ्रिज में डाल दिया। और ये देखिए 2 कांच के गिलास पड़े हैं ना, ये डिब्बे में से बच्चे लस्सी वगैरह पिए हैं या कोई कोल्ड ड्रिंक वगैरह, तो मैंने निकाले थे। वो इसमें ना खुश होकर पी लेते हैं। तो वही मैं डब्बे में सूख गए थे, मैं डिब्बे में रख दिए, वहाँ से जगह खाली हो गई। और अच्छे से स्लिप को मैं साफ़ कर दूँगी 1-2 बार गीला कपड़ा मार के। जो डीप क्लीनिंग करूँगी तो सर्फ से धोती होती हूँ, अभी फ़िलहाल मैंने गीले कपड़े से अच्छे से साफ़ कर दी। नहीं देखिए हो गई ना अच्छे से साफ़। पंखा बंद करी थी और यह जोश चल रहा था, उसकी आवाज़ आती है ना वीडियो में इसलिए। और मंदिर में जोत जल चुकी थी, वो लाइट बंद करके मैंने गेट बंद कर दिया। डिम्पी आवाज़ कम कर टीवी की। पर मैं दाल चावल बनाई थी, दाल पड़ी थी, अभी रोटी बना दी साथ में और सैलेड काट दी। रात का हो जाएगा। बच्चों को रोटी दी है, अपने लिए चावल भी पड़े हैं, रोटी भी बना दी। मैं तो चावल खाऊंगी दाल साथ, ये रोटी खाएंगे, तो इनकी मर्जी है। चावल लेने होंगे थोड़े से तो ले लेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, इसी के साथ मैं वीडियो को एंड करती हूँ।
और आशा करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल में न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलेंगे कल एक अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय एंड गुड नाइट। तो फ्रेंड्स, हमने भी खाना पीना खा लिया है और बर्तन भी मैंने साफ़ कर दिए हैं और आप देख लीजिए मेरा किचन।